बच्चों को सर्दी जुकाम होने पे क्या क्या चीज़ें करनी चाहिए सो एज कि उनको जल्दी ही रिलीफ मिल जाए। क्या उनको रोज़ नहाना चाहिए, उनको खाने में क्या दिया जाए, उनको पीने में क्या दिया जाए, और क्या दवाई देनी बहुत ज़रूरी है, एंड ऐसा क्या हो कि आपको इमिडिएटली डॉक्टर के पास जाना है। इन सब बातों के बारे में मैंने इन डिटेल बात करी है, डिस्कशन करी है इन माई वीडियो। सो नीचे दिए हुए लिंक पे क्लिक करें एंड डू चेक आउट द फुल वीडियो ऑन माई चैनल लव ड्रामा एंड टाइनी फीट। बाय।